दोंग की जिन्दगी से बहतर है धंग की जिन्दगी जब किसी का गुण दिखाई दे तो मन को कैमरा बना लो और जब किसी का अवगुण दिखाई दे तो मन को आईना बना लो किसी के घर जाओ तो अपनी आखो को इतना काबू में रखो कि उसके सत्कार के अलावा उसकी कमिया न दिखे और जब किसी के घर से निकलो तो अपनी जुबान पर काबू रखो ताकि उसके घर की इज़़त और राज दोनु सलामत रहे दिल में बुराई रखने से बहतर है कि नाराजगी जाहिर कर दो मैं सब जानता हूँ यही सोच इनसान को कुई का मेंड़क बना देती है खुद का मान अगर चाहो तो औरों का भी मान रखो कहने को अगर जीव मिले है तो सुनने को भी कान रखो इन बातों को गांठ बांद लो जो पिता के पैरों को छूता है वो कभी गरिब नहीं होता जो मा के पैरों को छूता है वो कभी बदनसीब नहीं होता जो भाई के पैरों को छूता है वो कभी गमगीन नहीं होता जो बेहन के पैरों को छूता है वो कभी चरित्र ही नहीं होता जो गुरू के पैरों को छूता है उस जैसा कोई खुश नसीब नहीं होता जब लोग आपकी बुराई करते हैं तो बिलकुल परेशान न हो वास्तव में वो लोग आपको महच्व देने का कोई और रास्ता जानते ही नहीं कभी भी उनसे मट डरिये जो बहस करते हैं पर उनसे जरूर डरिये जो छल करते हैं ये दो बाते अपने अंदर पैदा कर लो एक तो चुप रहना और दूसरा माफ करना क्योंकि चुप रहने से बहतर कोई जवाब नहीं और माफ कर देने से बहतर कोई सजा नहीं जिन्दगी में कभी भी अपने हुनर पे खमंड मत करना क्योंकि पत्थर जब भी पानी में गिरता है तो अपने ही वजन से डूप जाता है जीवन में तीन लोगों को कभी मत भूलना मुसीबत में साथ देने वालों को मुसीबत में साथ छोड़ने वालों को और मुसीबत में डालने वालों को जहां दूसरों को समझना कठिन हो वहां खुद को समझा लेना ही बहतर होता है खुश रहने का सीधा एक ही मंत्र है उमीद अपने आप से रखो किसी और से नहीं किसी को दुख मत देना किसी को उजाड कर बसे तो क्या बसे किसी को रुला कर हसे तो क्या हसे दूसरों की जदगियों में जाकने से कुछ नहीं मिलने वाला यकीन मानिये आपकी जदगी में ऐसा बहुत कुछ है जो इंतजार कर रहा है कि आप अपनी जिन्दगी में जाके जीवन में अगर कोई आपकी किये गए कारे की तारीफ न करे तो चिंता मत करना क्योंकि आप उसी दुनिया में रहते हैं जहां जलता तो तेल और बाती है पर लोग कहते हैं कि दीपक जल रहा है एतबार जरूर करें लोगों पर क्योंकि एतबार ही इंसानियत के बुनियाद है पर किसी को ये मौका न दे कि वो आपको अंधा ही समझने लगे ख्वाहिशे अपनी मर्जी से उठाया गया बोज है अगर अपनी उडान बुलंद रखनी है तो अपना बोज हलका कर दे अपने दुश्मन को हजार मौके दो कि वो आप का दोस्त बन जाए पर अपने दोस्त को एक भी मौका मत दो कि वो आपका दुश्मन बन जाए याद रखना बीते हुए कल का अफसोस और आने वाली कल की चिंता दो ऐसे चोर हैं जो हमारे आज की खूबसूरती चुरा ले जाते हैं जादा मिठे और चापलूसों से साफधान रहना सुना है तारीफों के पुल के नीचे मतलब की नदी बहती है शर्मिन्दे की उठाने से बहतर है तकलीफ उठा ले जाए अपनों का साथ कभी मत छोड़ो क्योंकि जिसे अपनी छोड़ देते हैं वो गेरों के हाथ लग जाता है जिन्दगी में ऐसे इनसान पर कभी जुल्म मत करना जिसके पास पुकारने के लिए परमात्मा के अलावा कोई नहो केवल अच्छे दिखो नहीं बल्कि अच्छे बनो भी किसी के पीट के पीछे बस एक ही काम करना सही है और वो है उसके लिए दुआ करना दूसरों पर हसने के बजाए खुद पर हसा करो क्योंकि दूसरों पर हसने से अहंकार बढ़ता है और खुद पर हसने से अहंकार टूटता है हसकर जीना दस्तूर है जिन्दगी का एक ही किस्सा मशूर है जिन्दगी का बीते हुए पल कभी लटकर नहीं आते यही सबसे बड़ा उसूर है जिन्दगी का रोने का टाइम कहा सिर्फ मुश्कुराओ चाहे ये दुनिया कहे पागल आवारा बस याद रखना जिन्दगी ना मिलेगी दोबारा